हेलो महेश जी, आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन शायरी लेके आया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप शायरी को पूरा सुनोगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बात बात में जो रूठ जाते हैं कि महेश जी बात बात में जो रूठ जाते हैं, अनजाने में हाथ उनसे छूट जाते हैं। कहते हैं बड़े कमज़ोर होते हैं प्यार के रिश्ते, कि महेश जी कहते हैं बहुत कमज़ोर होते हैं प्यार के रिश्ते। इसमें हंसते हंसते दिल टूट जाते हैं, हंसते हंसते दिल टूट जाते हैं।